अभी हम दिखाएंगे आपको एएमयू ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेन दोनों एक साथ चल रही है। देखिए, आप देख सकते हैं ये ट्रेन आ रही है इधर से, हावड़ा जाएगी। ये हावड़ा लोकल ट्रेन है, लोको पायलट बैठे हुए हैं इसमें। देखिए, लोकल ट्रेन हमारी सुपर फास्ट ट्रेन से आगे जा रही है। ये ट्रेन बिल्कुल खाली है, देखिए। यह रेलवे स्टेशन आपदा रेलवे स्टेशन है।